अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है उस्मान अहमद सिद्दीकी और आज मैं आप लोग के सामने हाज़िर होता हूँ एक बिल्कुल नई वीडियो के साथ और नई रेसिपी के साथ एक डिश के साथ। अगर आप देखा जाए तो एक चाइनीज़ डिश है ये, चिकन मंचूरियन। इसकी बहुत बेहतरीन रेसिपी है और आप इसको घर पर आराम से बना सकते हैं। आइए चलें, मैं आपको दिखाता हूँ। ये सारे मसाले आपने ये अंडे के अंदर डाल देना और उसको हमने फेंट लेना अच्छे से, हमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है मसालों को। और ये देखें कि हमने ये सब फेंट लिया है अच्छे से और इसमें देखें बिल्कुल ना सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, एक अच्छा सा वो बन गया अंडे के अंदर। अब हमने सारी जितनी भी चिकन जो है वो हम इसके अंदर डालेंगे। चिकन अंदर हमने इसको बिल्कुल अच्छे से हमने मैरिनेट करना है। बिल्कुल चिकन के अंदर सारी चीज़ें अंदर से बिल्कुल हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है, मैरिनेट हो जाए, क्योंकि हमने इसको फ्राई करना है। क्योंकि मंचूरियन हम अलग डिफरेंट तरीके से हम बनाएंगे, आपको हम बताएंगे बिल्कुल नई रेसिपी के साथ। आपको बहुत अच्छा लगेगा और अगर आपको अच्छी लगे वीडियो तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बेल आइकन पर भी बटन दबाना नहीं भूलिएगा। जो आपका फ़ीडबैक मुझे बहुत ज़रूरी है। तो इसमें हमने डाला है 1.5 टेबल स्पून हमने कॉर्नफ्लोर का डाला है और 1.5 टेबल स्पून हमने डाला है मैदा का। ये दोनों डालेंगे, हमने इसको एक अच्छा सा मैरिनेट कर लेना है। मैरिनेट करने के बाद हमने जैसे कि आप देख रहे हैं मैरिनेट कर लिए, इसको हमने 20 से 25 मिनट के लिए हमने इसको फ्रिज में रख देना है, ताकि ये अच्छे से इसके अंदर एक खुशबू आ जाए, इसके अंदर सारा फ्लेवर आ जाए। जैसे कि आप देख रहे हैं कि बॉयल कितना ज़बरदस्त आ गया और देखिए कैसा एक अलग ही कलर भी निकल आया है। मंचूरियन देखिएगा आप, बड़ी ज़बरदस्त टेस्ट निकलेगा इसमें। और आप देख रहे हैं अभी हम इसमें अभी और क्या करना है अभी हम आपको दिखाते हैं। आपने इसके अंदर ऐड करना है हर्ब्स और बेसिल, आपने इसमें अलग से और डालना है। आपने डालने के बाद आपने देखिए इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है हर्ब्स की और बेसिल की, वैसे एक टेस्ट चेंज हो जाता है इन सारी चीज़ों से। तो मैं आपको दिखाता चलूँ कि ये हमने देखें कितना ज़बरदस्त तरीके से हमने उसको छोड़ दिया। अलग प्याले में पानी डालना है कि 1 चमचे थोड़ा सा पानी डालना है, उसमें हमने डालना है कॉर्नफ्लोर और उसको अच्छे से हमने कॉर्नफ्लोर का पानी बना लेना है, जो हमने डालना है इसके सॉस के अंदर, ताकि इसमें थोड़ी थिकनेस आएगी। तो वो जब हम इसमें आगे जो हम स्पेशल चीज़ ऐड ऑन करेंगे जिस तरीके से हम बताएंगे। अभी तो हमने ये शुरू ही नहीं किया कि चिकन अभी हमारी अभी यही सामने तो भी हम दिखाएंगे। ये हमने ऐड कर दिया है इसमें कॉर्नफ्लोर और देखें एकदम से कितना ये इसकी थिकनेस कैसी हो गई और कितना एक लह इसकी वो कितनी अच्छी लेयर कितनी अच्छी है इसकी, और खुशबू तो बहुत बेहतरीन। इसको भी हमने ऐसे कर देना ताकि अब हम लेकर आ जाते हैं चिकन को हमने फ्राई करना है अच्छे से, बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है। अब हम इसको डायरेक्ट इसमें ऑयल के अंदर डालेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने चिकन को डाल दिया हमने ऑयल के अंदर और हम इसको थोड़ा सा फ्राई होने देखें, थोड़ा क्रिस्पी हम बनाएंगे। और जब ये मंचूरियन के अंदर जब ये एक बिल्कुल मंचूरियन जो नाम दिया है वो जैसे दिखाएंगे तो किस तरीके से लाल हो गई चिकन और क्रिस्पी हो रही है। हम इसको भी हिलाते हैं, ये देखें हम इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से बहुत अच्छा इसका क्रिस्प बना भी आ रहा है। हमने
इसको मैरिनेट बहुत अच्छा किया था और अंदर से बिल्कुल गल चुकी है। चिकन में ना हीट है ना कुछ होगी, क्योंकि मैरिनेट क्योंकि आप देखें कि चिकन कितनी ज़बरदस्त क्रिस्पी तैयार हो चुकी है। और हम देखते हैं, आपको दिखाते हैं अब क्या करना है। अब हम वापसी आते हैं, हम इस पर सॉस पे, हम सॉस के अंदर हम डालते हैं चॉप कैरेट, मतलब क्या गाजर को हम बिल्कुल अच्छे छोटे छोटे हमने बारीक पीस के ना, मतलब वो कद्दूकस करके हमने इसको इसके अंदर डाल देना और अच्छे से इसको हमने बिल्कुल सही से मिक्स कर देना। ये बड़ा मतलब नई तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये रेस्टोरेंट में भी नहीं होता, ये नहीं होता, ये हम बिल्कुल बाहर वाले तरीके से हम बता रहे हैं। और बहुत से मेजर यहाँ पे पाकिस्तान में जितने रेस्टोरेंट वो नहीं करते, ये हम बिल्कुल नहीं रखती। अब इसके अंदर हमने क्रिस्पी चिकन डाल देनी है। ये आपका सबसे मतलब ऐसा है कि अब आप जब मिक्स होगी और आप इसको देखेंगे किस तरीके से शानदार और क्या ज़बरदस्त इसका, आप देखें आप क्या ज़बरदस्त तरीके से ये मिक्स हो रही है। मेरे तो मुंह में पानी आ गया देख के। मैं तो खुद बना रहा हूँ और मुझे खुद इतनी भूख लगी है और मैं बस कर रहा था कि ये तैयार और मैं खाऊँ। तो ये इतना ज़बरदस्त तरीक़े से ये बन चुका है और आप देख सकते हैं ये चाइनीज़ जितनी भी रेस्टोरेंट है ये सबको पीछे छोड़ देने वाली रेसिपी है। ये मैं आपको गारंटी बात कर रहा हूँ, सब पीछे। आप चाहे शक्ल देखें कि आप सब ये तैयार है। चिकन बिल्कुल आपकी देखिए बिल्कुल हर चिकन के अंदर वो सॉस बिल्कुल एडजस्ट हो गया और वो क्रिस्पी चिकन जब आप वो खाएंगे क्या मज़ा आएगा। निकालने से बिल्कुल ऑन तरीके से तैयार हो चुकी है। क्या ज़बरदस्त सीन है, क्या निकल क्या मज़ा माशाल्लाह। ऐसा ये मेरी वादा निकाल रही है उसके शहर है ये सारी चीज़ें देखिए कि ये गाजर का भी दर आ रहा है। तो ये खूबसूरती है अगर आप अपने घर में दावत करें, अपने किसी के लिए करें। मैं तो अपनी वालदा के लिए तो बहुत शौक़ से बनाता हूँ, तो आप लोग भी पसंद करें। अगर आप लोग को अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो बिल्कुल लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा और ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। आपके फीडबैक से मेरे लिए बहुत फ़र्क पड़ेगा, मैं और मेहनत करूँगा आपके फीडबैक। चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, मुझे कोई नहीं बहुत बुरा लगेगा। आपकी हर एक चीज़ हम सीखेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से चिकन बिल्कुल रेडी हो